हेलो एवरीवन। इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला एक मैकेनिकल कीबोर्ड। ये फुल लेंथ कीबोर्ड है, काफी बेस्ट है, प्रीमियम है। लेकिन मैं सेटिस्फाई हूं या नहीं, आपको लेना चाहिए नहीं, पूरी वीडियो में जानकारी मिलेगी। मैं पिछले 1 साल से इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ और मैंने इस्तेमाल क्या करना, बस मैं सामान लेता हूँ, उसको 1-2 महीने देखा या 1-2 हफ्ते देखा, मैं इसको रख देता हूँ और एक्सपीरियंस अगर अच्छा लगता है तो वो कंटिन्यू मैं यूज करता हूँ। तो मैंने इसको 1-2 महीने रन करके रख दिया। क्यों? क्योंकि कुछ ना कुछ कमी मुझे लगी होगी। आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं पूरी डिटेल। सबसे पहले बॉक्स के ऊपर आप कीबोर्ड का डिजाइन देख सकते हो, इस तरीके से मिलता है और ये रेनबो एलईडी पर मिल जाता है। डिफरेंट डिफरेंट डीजे लाइट्स इसके अंदर अवेलेबल हो जाती हैं, आप जैसा चाहे वैसा उसको सेट कर सकते हो। लेकिन उसके अंदर भी कुछ प्रॉब्लम है, मैं शेयर करता हूँ आपके साथ। फुल लेंथ कीबोर्ड है, टेक्टाइल आपको मिल जाता है। कीबोर्ड के ऊपर का जो बॉडी है वो मेटल पर है, बेस्ट है। मैकेनिकल स्विच आपको ब्लू स्विचेज मिल जाते हैं। मॉडल नंबर CBG के 12 आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। चलिए बॉक्स को ओपन करके देखते हैं कि कीबोर्ड का अंदर का डिजाइन कैसा है। तो कीबोर्ड की पैकेजिंग काफी अच्छी है। या कुछ इस तरीके से पैकेजिंग में आ जाता है। बॉक्स रखते हैं साइज में और बिल्कुल मतलब आप लोगों को लग रहा होगा 1 साल बाद मैं इसको ओपन कर रहा हूँ, नहीं ना? ओके। या आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये पूरा इसका डिजाइन है। यस। और बिल्कुल हैवी है, मेटल का ऊपर से आपको देखने को मिल जाता है। ये मेटल पर है पूरा का पूरा, है ना? अंदर पूरा कीबोर्ड के नीचे भी ये सभी मेटल पर है। ठीक है। आपके जो कीज हैं ये काफी अच्छी हैं। थोड़ी सी आवाज में सुनाता हूँ, मजा आ जाएगा बिल्कुल, मतलब बहुत अच्छा लगेगा आपको इसको यूज करते हुए। चलिए इसको डिस्कस करते हैं। इसके केबल की मैं बात करूं, बहुत अच्छी केबल है और लिटरली यहाँ पे गोल्ड प्लेटेड केबल है। मजा आ जाएगा इसको, ये काफी लॉन्ग टिकाऊ केबल होती है और मैं बिल्कुल सेटिस्फाई हूँ। बिल्ड क्वालिटी केबल काफी मोटी है ना। और इसका प्राइस वगैरह भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी। साइड में यहाँ पे जो आप लोगों को ये मिल जाता है एक बिल्कुल मतलब चमकती हुई सिल्वर जैसी यहाँ पे डिजाइन, ये बहुत प्रीमियम कीबोर्ड को बनाता है। बैक साइड से आप देख सकते हैं यहाँ पे लेग मिल जाता है। लेग काफी हैवी क्वालिटी का है, मतलब बिल्ड क्वालिटी में मैं आउट ऑफ 10 देना चाहूंगा, उसमें एक भी पॉइंट मैं इसका कट नहीं करूंगा। नेक्स्ट आ जाते हैं इसको डाउन करके। केबल लेंथ आई थिंक 1.5 मीटर के आसपास ये भी है। और इधर बैक साइड देख सकते हो ब्लैक कलर है और ये मेटल का होने की वजह से मतलब अच्छा फील मुझे देता है। और मैं यहाँ पे रखकर यूज करता हूँ तो लोगों को लगता है महंगा कीबोर्ड माउस होगा, है ना? ये सारी चीजें। और यहाँ पे इसका लाइटिंग मुझे प्रॉब्लम लगा। कीबोर्ड का जो डिजाइन है आप देख सकते हो, या इसका जो टेक्टाइल का वो जो मैकेनिकल का फील आता है ना, बहुत बेस्ट है। जैसे देखो, या मजा आ जाती है। मैं जब भी टाइप करता हूँ या पढ़ाते समय सोचता हूँ कि अगर मैं इसको इस्तेमाल करूँ, लाइक हाउ टू यूज विंडोज 10, मजा आ जाएगा, है ना? बिल्कुल अच्छा लगता है। अब इसको मैं कनेक्ट करके दिखाता हूँ कि ये कैसा कनेक्ट होने के बाद आप लोगों को लगता है। जैसे मैंने कनेक्ट किया, आप इधर देख सकते हो बिल्कुल हल्की लाइट के साथ ऐसे कुछ रनिंग लाइट्स और ये सारी चीजें दिख रही हैं। ओके, बिल्कुल ऐसे है। ये जब भी आप इसको क्लोज करोगे ना, इसको अगर मैं सेट करता हूँ, इसमें आप डिफरेंट डिफरेंट मोड सेट कर सकते हो। ब्राइटनेस भी यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो। आप देख सकते हो ये ऐसे आ जाएगा, होने लगेगा, ऐसे होने लगेगा, है ना? बहुत ज्यादा लाइट नहीं, लाइट में अगर ऑफ करता हूँ अपना, लेट मी ऑफ द लाइट, ऐसे कुछ, या अभी आप देख सकते हो, आई थिंक ठीक है। और फंक्शन की के साथ आप यहाँ पे इसको चेंज कर सकते हो, ऐसे ऐसे ऐसे। ये बिल्कुल आई थिंक बंद हो गया। और एक, हाँ जी, ऐसे कुछ हो रहा है। थोड़े थोड़े समय पे ये जहां जहां की आप प्रेस करोगे वैसे काम करेगा। अगेन कुछ और डिजाइन यहाँ पे आप देख सकते हो, ऐसे ये डिजाइन या ये डिजाइन अगर मुझे बाय डिफॉल्ट मिलता, मैं बिल्कुल 100% इसमें भी आउट ऑफ 10 देता। बट मैं जैसे इसको कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करता हूँ, फिर से ये वही एक एक बटन पे जलना, ऐसे राउंड राउंड होना स्टार्ट हो जाता है। इसमें एक मेमोरी होनी चाहिए थी, इसको एडजस्ट कर सकते थे हम लोग, बट ऐसा कोई भी फंक्शन नहीं है कि इसको सॉफ्टवेयर से आप एडजस्ट कर पाओ कैसा चाहिए। तो ये मुझे थोड़ा सा बेकार लगा।
बाकी आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से आप देख सकते हो ये कम हो जाएगा, यहाँ से आप इसकी ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो, ये सारी चीज़ें। न्यूमेरिक कीबोर्ड यहाँ पे नम लॉक, कैप्स लॉक एंड ये और विंडोज़ लॉक मोड यहाँ पे मिल जाता है, जिसके थ्रू गेमिंग करते हुए कोई प्रॉब्लम नहीं, विंडोज़ पॉपअप नहीं होगा आपका, उसको कंट्रोल कर सकते हो। बिल्कुल गेमिंग का फ़ील आपको मिलेगा और ये कीबोर्ड प्रीमियम कीबोर्ड है। बस मुझे प्रॉब्लम यहाँ पे आया कि ये जो कीबोर्ड है, ये डिफ़ॉल्ट इस लाइट के साथ नहीं मिलता। ये लाइट रहता तो बेस्ट रहता, बट जैसे मैं इसको दिखाता हूँ, मैंने इसको डिस्कनेक्ट किया, ये, और जैसे ही मैंने इसको कनेक्ट किया, आप देखो, बाय डिफ़ॉल्ट पे ये चला जाएगा ऐसे, और फिर से मुझे अगर वो लाइट लेकर आनी है, तो ये इस तरीके से मुझे यहाँ पे लाना पड़ता है। अगर ये डिफ़ॉल्ट होता तो बेस्ट होता। तो कैसा लगा कीबोर्ड आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएँ। इससे रिलेटेड कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और बस यही है, मैकेनिकल कीबोर्ड इस फ़ील के साथ आप जाना चाहते हैं तो दिस इज़ द बेस्ट कीबोर्ड, आप इसको यूज़ कर सकते हो। ये मुझे मिला था ₹1800 का और मार्केट में इसका जो प्राइस था वो 2200 या 2300 या 2100 समथिंग पड़ता है। तो अमेज़न वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, फ्लिपकार्ट, अमेज़न, ये सारी चीज़ों पे आप चेकआउट करना, जहाँ बेस्ट डील मिलता है वहाँ से ले सकते हो। मैंने ये भी ऑफर प्राइस में लिया था तो मुझे आई थिंक 1800 रुपीज़ में ये मिल गया था। आप ज़रूर चेकआउट करेंगे। और बेस्ट कीबोर्ड चाहिए, लाइट का जो प्रॉब्लम था वो मैंने शेयर किया, बाकी कीबोर्ड अच्छा चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी सब ओके है। आपको अगर ये चाहिए, लाइट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, देन वेलकम, इसको ज़रूर बाय करें। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए प्रोडक्ट के साथ। थैंक यू सो मच।